आपसे पूछने क्या तस्वुफ पे आप बिलीव रखते हैं और एक क्वेश्चन ये अगर, अगर, अगर पे बलीव रखते हैं तो तस्वुफ सूफी पे क्यों नहीं रखते और क्वेश्चन है, है तो ओलिया कर बारे में अजीब करामते क्यों मंसूब है पानी पर चलना टाइम ट्रेवलिंग पानी पे चलना तो साहब है सूफी साहब से कौन सा पानी पे चलना असलमा हौली पानी पे चले असलमा खौली जो हैं वो है वो सहाी है तुमर ने जिनको देखा मस्जिद नबी में एंटर हुए तो ने कहा ये सुनाता आपको मस्जिद में एंटर हुए हैं मस्जिद नबी में तुमर ने पहली दफा इनको देखा और लोगों को कहा कि इस बंदे के अंदर मुझे नबवी खियात नजर आ रही है नबवी अंबिया की साहबा ने पीछे देखा तो असलमा खौली एंटर हुए थे यमनी थे यमनी से तो फिर मदीने के लोकल नहीं थे तो दे क्या लाइफ गुजारी है निषे तमीद उमन ने सही कहा वैसे ऐसे दो वाकत हुए में कि जो सिर्फ नबियों के साथ हुए एक दो मुझे रस्सी में बांध के जला दिया गया और रस्सी चल गई मुझे खराब क्यों नहीं आई और दूसरी तरफ जब मैंने ये परजियन के खिलाफ लड़ाई थी तो जब वो दरिया के अगेंस्ट दरिया तो नहीं वो गल्फ ऑफ गल्फ परजिया है ना वो तो, उसके ऊपर लड़ाई थी ना सो बोथ ऑफ द फोर्स वेटिंग और रसमा खोली ने अपना घोड़ा पानी में डाल दिया जिसपे एक बाल ने जब शेर लिखा है बहर बहरे में दौड़ा दिए घोड़े हमने तब तो हमें कोई मसला नहीं है जब कोई जब कोई आ... तस्वुर को फॉलवर्ड कह दे तो वो मसला है इकबाल के शेर को समा खोली के ऊपर उन्होंने सब किया और किसने दौड़ाए बहर बहरे पे घोड़े दश्त तो दश्त हैं सहरा भी न छोड़े हमने छोड़े घोड़े हमने ये असमा खोली के ऊपर शेर है साहबी सो द क्वेश्चन इज क्या साहबा से क्या साबित है तो मैंने आपको तीन करामतें अभी सुनाई है सोचिए तीसरी करामत किस किस में आई है जीत उमर वो कैसे नजर आ रहा है कि इसमें नबी खसूसियात हैं? बंदा देख के उनको ये पता चल गया कि इनके साथ दो मेरिकल हुए सो so, यह तुमर की करामत है कि जिन्होंने असल में खौले की दो करामतें देखी वाला तो नहीं हो सकती। और मैं करामते गिरने वाला बंदा नहीं हूँ मैं वैसे आपने सवाल करामत का पूछा है तो मैंने करामते बता दी क्योंकि ये बड़ी दबक कर रहा था साहबा से तो करामते सबित नहीं है और कहाँ से साबित करनी थी हमने साहबा के अलावा नबियों से तो करामत कहते हैं हम शॉर्ट क्विक आंसर दे देंगे कि पे आपका क्या आ, स्टांस है और मेटाफिजिक्स पे आप बिलीव करते हैं तो भी क्यों नहीं करते हैं? इन केस अगर आप नहीं करते तो मैंने आपसे कहा ना कि पाकिस्तानी इंडियन और बंगाली इनके लिए मैं तसव्वुफ पे बिलीव नहीं करता बाकी तो मुझे कोई मजला नहीं है पे आपको मिसाल दे देता हूं इसकी ताकि आपको पता चले मैं क्यों इससे थोड़ा सा Uh, जब रिएक्शन पे आते हैं ना कोई दवाई आपको रास ना है और आपने ले ली हो आप एलर्जिक हो किसी से और दवा ले लें तो आपके जिसम के साथ क्या होता है उसकी मिसाल है नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ऑफ इराक द्री माउंटेन्स वेर दीदी छोटी सी कॉम भी नहीं है ना बारह सो साल से कॉन्स्टेंटली चलती आ रही है ये जो आदि आदि का पूरा नाम मैं बोल गया हैं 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 एक सूफी स्कॉलर है। अभी नया नाम दिल में आ जाएगा ये थिंक, ते थिंक ते दिस मैन वॉज इज सोर्स ऑफ ऑल नॉलेज और, और उन्होंने जरा अपनी कोई काम करके दिखा दी होंगी इनको उस वक्त उन्होंने मलक ताउस को मलक ताउस का एक कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किया और उसको फिर कहा कि ये सात आर्क एंजल्स का लीडर था जब लड़ाई हुई थी जिन्नों की और अल्लाह ताला ने इसको ऑनर के तौर पे सब कुछ अता कर दिया था हम उस आर्क एंजल को इबलीस कहते हैं और हम कहते हैं कि उसने नहीं किया था अल्लाह ताला ने उसको नहीं अता किया था वो कहते नहीं कर दिया था अब वो कैसे कहते हैं क्योंकि आदि ने जाके मुलाकात करके खुद पूछ लिया और बताया कि उन्होंने खुद तो पूछा है मैंने तो जब किसी कौम को तज्ब रास ना आए तो फिर इस तरह के मामला होते हैं कि इबलीस को वो जबेल के दर्जा दे देते लेट जबेल का तो खैर कम दर्जा हमने इस्लाम में वो वाला दर्जा नहीं दिया हुआ जो उन्होंने इबलीस को दर्जा दे दिया सो क्वेश्चन इज वेरी द आंसर इज वेरी सिंपल कि जिस कौम को जो दवाई रास ना आए और वो दवा ले ले

Nein, nein, nein.